समय पहले की बात है। सूरजपुर नाम के गांव में केशव अपनी पत्नी सुनीता और बेटी रमा के साथ रहा करता था। केशव पेशे में से एक कुम्हार था। वो मटके बनाकर बेचता था और उसमें से थोड़ा बहुत कमाता था। उसी से वो अपना परिवार चलाता था। एक दिन केशव मटके बना रहा था, तभी केशव की पत्नी आकर उससे कहती है, जी, आप मुझे भी मटके बनाना सिखाओगे? मुझे भी सीखना है। अच्छा ठीक है, तुम मुझे मटके बनाते समय देख देख कर तुम भी सीख लिया करो। ठीक है। माँ, मुझे भी सीखना है मटका बनाना। अरे नहीं बेटा, तुम अभी बहुत छोटी हो। सुनीता केशव के साथ मिलकर मटका बना लेती है। जी जरा देखिए तो, मेरा मटका कितना अलग ही बन गया है। अरे वाह भाग्यवान, तुमने तो बहुत अच्छा मटका बनाया है। माँ, अब इस पर थोड़ा डिजाइन करते हैं। रमा और सुनीता उस पर डिजाइन करती हैं और उन मटकों को रंग देती है। दूसरे दिन केशव मटके बेचने के लिए जाता है। जी भैया, मुझे वो गोल वाला मटका दे दो। भैया, मुझे ही लाल रंग का डिजाइन वाला मटका दे दो। उस दिन से केशव के पास के सारे मटके बेचे जाते हैं। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। अब सुनीता की मदद से केशव मटके बनाकर बेचने लगा था और उससे थोड़े पैसे मिला करते थे। एक दिन रमा स्कूल में जाती है, तभी उसकी सहेली श्रेया उससे कहती है, रमा, तुझे पता है कल मेरे पापा फ्रिज लेकर आए। उसमें बहुत ठंडा पानी होता है और सब्जियां भी कई दिनों तक रहती है। फिर तो एक लड़की बहुत मजे करेगी अब। रमा, स्कूल के बाद तुम मेरे घर चलो, मैं तुम्हें ठंडा पानी पिलाऊंगी। वैसे भी गर्मी का मौसम है। हाँ श्रेया, मैं जरूर आऊंगी। शाम को स्कूल खत्म होने के बाद रमा श्रेया के घर जाती है। तभी श्रेया उससे उनका फ्रिज दिखाती है और ठंडा पानी पिलाती है। तभी रमा, हाँ श्रेया, सच में बहुत अच्छा है तेरा फ्रिज। मैं भी मेरे पिताजी को बोलूंगी फ्रिज खरीदने को। अरे तुझे पता है कितना महंगा है वो फ्रिज? पूरे 20,000 का। इतना तो तेरे पिताजी भी साल भर में नहीं कमाते होंगे। श्रेया की माँ की बात सुनकर रमा को बहुत दुख होता है और वो वहाँ से घर चली जाती है। घर आकर, अरे क्या हुआ मेरी लाडली को? आज बहुत शांत है मेरी बिटिया। क्या हुआ बेटी, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना बेटा? ठीक है माँ। जी लगता है आज रमा को कुछ हुआ है, नहीं तो रमा इतनी शांत कभी नहीं रहती। हाँ, मुझे भी वैसे ही लग रहा है। पापा, पता है आज मैं श्रेया के घर गई थी। उसके पापा ने एक बहुत बड़ा फ्रिज लिया है और उसमें बहुत ठंडा पानी होता है। सब्जियां भी ताजा रहती है। हमारे लिए भी खरीदो ना फ्रिज। बिटिया, फ्रिज बहुत महंगा आता है और हमारी उतनी कमाई नहीं है बेटा, और ऊपर से उसे बिजली भी लगती है। लेकिन पिताजी, मुझे फ्रिज चाहिए। आप कल जाकर हमारे लिए फ्रिज खरीद कर लाओ। लेकिन बिटिया, हमारे पास इतने पैसे नहीं हैं। तो फिर हम इतने गरीब क्यों हैं? आपके पास जब देखो तब पैसे ही नहीं रहते। तुम्हें फ्रिज चाहिए ना? मैं अपने हाथों से तुम्हारे लिए फ्रिज बनाऊंगी, मिट्टी का फ्रिज। अरे भाग्यवान, तुम कुछ भी क्यों बोल रही हो उसे? अजी सच में, मैं अपनी लाडली के लिए अपने हाथों से फ्रिज बनाऊंगी। दूसरे दिन सुनीता मिट्टी का फ्रिज बनाती है। उसमें वो सब इलेक्ट्रिक फ्रिज जैसा ही बनाती है। उसमें सब्जियां भी बहुत दिन तक रह सके ऐसा बनाती है। रमा स्कूल से आकर देखती है तो मिट्टी का फ्रिज देखकर वो बहुत खुश हो जाती है। रमा फ्रिज खोलकर देखती है, माँ, आपने फ्रिज बना भी लिया, ये तो बहुत अच्छा है। रमा फ्रिज का पानी पीती है तो उसे बहुत ठंडा लगता है। रमा खुश होकर उछलने लगती है। माँ, अगर ये फ्रिज हम मटके के साथ बाजार में बेचने जाएंगे तो हमारे पास अच्छे खासे पैसे भी आ जाएंगे। हाँ रे मेरी लाडली, ये तूने बिल्कुल सच कहा। अब केशव और सुनीता और 4-5 फ्रिज बनाकर बाजार में बेचने लगते हैं। तभी, अरे भाई साहब, ये क्या है? भैया, ये मिट्टी का फ्रिज है। इसमें पानी भी बहुत ठंडा रहता है और सब्जियां भी कई दिनों तक ताजा रहती है और इससे कोई इलेक्ट्रिसिटी की भी जरूरत नहीं है। सुनीता एक फ्रिज में जैसे पानी निकालकर उस आदमी को पीने देती है। उस आदमी को भी ठंडा पानी पीकर बहुत अच्छा लगता है।
अरे वाह बहन वाह, ये बहुत अच्छा है। मुझे भी एक फ्रिज दे दो। एक एक करके केशव के सारे फ्रिज बिक जाते हैं और उस दिन उसकी बहुत अच्छी कमाई होती है। अब उसके फ्रिज की चर्चा पूरे गांव में होने लगती है और उनके पास फ्रिज के लिए ऑर्डर्स आने लगते हैं। रमा भी स्कूल में अपने माता पिता की बनाई फ्रिज के बारे में बताती है। पता है, मेरे माँ पिताजी ने मेरे लिए बहुत अच्छा मिट्टी का फ्रिज बनाया है। हा हा हा, मिट्टी का फ्रिज भी भला किसी ने देखा है? रमा के सभी दोस्त हंसने लगते हैं। तभी क्लास का नीरज नाम का एक लड़का आकर, अरे सच में दोस्तों, रमा सच बोल रही है। मेरे पापा ने भी इनके पिताजी से मिट्टी का फ्रिज खरीदा है और वो सच में बहुत अच्छा है। तभी उसके सारे दोस्त रमा के घर मिट्टी का फ्रिज देखने आते हैं और सभी देखकर हैरान हो जाते हैं। आंटी, आपके वजह से गरीबों को भी आज फ्रिज मिल रहा है और वो भी इतना सस्ता, और वो बिना बिजली से चलने वाला। आपका बहुत बहुत धन्यवाद आंटी। अरे ऐसा कुछ नहीं बेटा, ये रमा ने जिद की थी फ्रिज की, तो हमने सोचा बनाकर देखते हैं। केशव और सुनीता के मिट्टी के फ्रिज का व्यापार इतना बढ़ गया था कि उनको शहर में से ऑर्डर्स आने लगे। अब केशव के पास पैसे आने लगे थे। उन पैसों से केशव ने अपने लिए घर बनवाया और सब हंसी खुशी से रहने लगे।